क्या आपने कभी सोचा है कि अनाज ले जाने वाले जहाज पक्षियों से बचाने के लिए जाल क्यों नहीं लगाते, जबकि ये लोग पूरे होल को साफ करने में हफ्ते लगा देते हैं। फिर भी जैसे ही लोडिंग शुरू होती है, हजारों कबूतर अनाज पर उतरते हैं, वहीं खाकर अपनी गंद छोड़ जाते हैं। फिर भी जाल क्यों नहीं लगाया जाता? रीजन सिंपल है, लोडिंग प्रोसेस बहुत हैवी होता है। एक क्रेन करीब 500 बार अंदर बाहर जाती है। ऐसे में जाल लगाते ही या तो अनाज का फ्लो रुक जाएगा या जाल फट जाएगा। और सच ये है कि पक्षियां बहुत कम अनाज खाते हैं, नुकसान ऑलमोस्ट जीरो होता है। प्रॉब्लम बस ड्रॉपिंग्स की होती है, जिसे शिप पर हल्का सा साफ किया जाता है और प्रॉपर सफाई प्रोसेसिंग फैसिलिटीज पर होती है।